हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स हॉट 30 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है तो आपको यहाँ पर जो है इसके सॉल्यूशन के लिए कुछ यहाँ पे कन्फर्मेशन आपको करनी है। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को बंद रखना है और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद कर देना है। ठीक है, और यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो साइलेंट मोड अगर एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फोन को भी हटा देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक कंफर्मेशन और करनी है कि आपके मोबाइल फोन की जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है अगर वो चालू है तो उसे भी आपको बंद करना है। कैसे? देखिए, मोबाइल फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये साउंड एंड वाइब्रेशन पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब का, इसे टैप करना है। इसके अंदर दोस्तों आपको ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर आपकी चालू रहती है तो इसे आपको बंद कर देना है। दोस्तों, ये चार चीजें मैंने आपको बता दी है। चारों सेटिंग में से कोई भी सेटिंग या फिर चारों आपकी चालू रहती है तो इन सबको आपको बंद रखना है। ठीक है ना, इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों इसके बाद मैं आपको कुछ और भी सॉल्यूशन आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन को ना एक बार रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है? देखिए, हमारा मोबाइल फोन हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड मोबाइल फोन की जो कमियां जो है वो है दूर हो जाती है। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, देखिए दोस्तों, रेगुलर फोन यूज करने से हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में जो है थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण स्पीकर के साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है। ज्यादा ताकत या प्रेशर आप लगाएंगे तो इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो आपको मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सिस्टम होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का जो सिस्टम है वो आपका अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है? देखिए, इसके लिए आपको पहले तो मोबाइल फोन का आपको इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम अपडेट, तो आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है तो आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा। आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट पे आपको टैप करना है, तो आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट कर देना है। देखिए, आपको अपने फोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज फोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ठीक है ना, तो मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे सिस्टम पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आपको किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर देना है या उसका बैकअप ले लेना है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों, ये सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके स्पीकर के साउंड में प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।